आम निखिल ओडिशा मिनी ट्रक मालिक महासंघर मु साधारण संपादक। आमर आम एकत्रित होइचु आमर एटा गोटे बंधु मिलन प्रोग्राम आमर गोटे एक्सपेंशन प्रोग्राम। आज आमर बासंती दुर्गा जो आमर मिनी ट्रक एसोसिएशन अच्छी से मैंने आम साथी आज सामिल हेले आउ आमर भाईचारा को आहू आगू आम बढ़ेलु। आज आमर देखो आमर तो अनेक प्रोब्लेम अच्छी से प्रोब्लेम आम बहुत किसी आम डिस्कसन करूँ। आज जमती देखु आमर आम उपरे सरकार भी शुणुना कि प्रशासन भी शुणुना आम सबू फील्ड रे आगरे आज बन्या हो बात्या हो इलेक्शन हो जहाँ भी हो मिनी ट्रक जोटी रास्ता बंद से आम रास्ता खोला आम से जिनस पत्र नहीं सब सहयोग करुचु। एत बड़ कोविड ही गला कोविड समस्त कोविड योद्धा मिलला किंतु आमको किसी मिललानी। तापर कौन प्रशासन भी आम प्रति अन्याय चलुंट कौन ना देखु दिन को दिन आमर खाली पेनाल्टी योजना चली आम किसी सुविधा करा जाउनी। आज देखो रास्ता कड़े केते चोरी डकायती सब होची आम पार्किंग गोटे ना ड्राइवर गला हालिया कि शोई पड़ा ताटू पैसा चोरे नहीं जाऊँच डीजल टांकी काढ़ी नहीं जाऊँच बाड़ापिटा कर सब दुर्वृत्त मैंने आसिक किसी एक्शन होनी। तो आम सरकार को आज आम जनइबू आमर ये मीटिंग माध्यम रे जे आम किसी सुविधा करा जाऊ। तापरे देखंतु समस्त गोटे एमएसपी प्रोग्राम अच्छी आम किसी ना गाड़ी वालों मिनिमम सपोर्ट प्राइस किसी ना आमको खाली सबू पेनाल्टी आम उपर देखो ड्रंक एंड ड्राइविंग गोटे एग्जांपल दूसरी से आमर कौन अच्छी ड्राइवर एटू ठीक रे गला रास्ता रे कोटी मद पीला ताकू पुलिस टेस्ट कले रखिले गाड़ी को सीज करदे ड्राइवर को छाड़ीदेवे। देखंतु तापरे कौन आमे जीवु गाड़ी को रिलीज करिक आनिबु तो आमर से कौन दोष है आम गाड़ी को इमिडिएट रिलीज करदेवा कथा यही सब आमर समस्या अच्छी जोटा कि आम आगू आम रखिबु। जय जगन्नाथ। गणेश माहारी निखिल ओडिशा मिनी ट्रक मालिक महासंघर सभापति। आज प्रथम बंधु मिलन आमर सबुठारु कटक भुवनेश्वर बासन दुर्गा स्टाण्ड गोटे बड़ स्टाण्ड कौन सी टिके खराब समय था से आमठू अलगा थिले आज आम एकाठी होइचु प्राय 100 पाखापाखि गाड़ी मालिक आज आम निखिल ओडिशा संघ 30 जिला को नहीं समस्त आम जो एकाठी आज गोटे खुशी पर्व नहीं ता भीतर आम गोटे रोड सेफ्टी गोटे प्रोग्राम रखीचु जो ड्राइवर माने मद पी गाड़ी चलेले बेपरुआ गाड़ी चलेले एक्सीडेंट केमती बंद कमिब आम से विषय ड्राइवर मानक रखीचु आउ से गोटे तालीम देव बोली आम संघ तरफ चिंता करूँ जहाद्वारा निजे बचे अन्यर धन जीवन बचेबे किंतु सरकार उपर भी आम रखीचु। देखंतु आमर एपरी गाड़ी ट्रक मालबाही गाड़ी गोटे जे कोविड की पछकू टे आसतु सबू बंद हो गला मालबोही गाड़ी बंद है कहीं आम सेकेंड शून्य कहले चले जे जो मैंने राति शोचती आम राताराति कहार परिवार केतले कोरापुट आनिक सका पहुँचाऊँ किए आंध्रारू माछ आनी पहुँचाऊँच किए अंडा आनी पहुँचाऊँ मेडिसिन पहुँचाऊँ जो शोई अवस्था आम ड्राइवर मैंने आसुँच सरकार किंतु रास्तार तांकपाई किसी सुविधा देना जे राति अनिद्रा है कौटी एक्सीडेंट है कौटी निजे मरीगले कौटी आमर गाड़ी पोड़ी जलीगला आम चाहूँ सरकार रास्तार किसी सुविधा दिंतु एवं पार्किंग पाई आमर जो स्मार्ट सिटी है भुवनेश्वर गोटे स्मार्ट सिटी आमको कौन गोटे पार्किंग एपर्यंत देले ना परमानेंट देले ना बस स्टाण्ड कले बरमुंडारे कोटी कोटी टाँग खर्च करते आम खुशी होम ओडिशार गर्व किंतु ट्रक वाला कौन कर सरकार आमे बारंबार तांको पछरे गोड़ेले से माने आम कथा केबे शुणी ना हाँ हम कही कमिशनर बीएमसी कमिशनर नोटिस कर चपल छिड़ी आई कि आम गोटे जगह सिलेक्ट कर देले ना कि सबुले सरकार जेतोले बन्या हो बात्या हो आम गाड़ी की रास्ता रिक्वेशन कर नेबे जिते भी दैव दुर्घटना पड़ुची जहाँ भी आमर दरकार पड़ुची इलेक्शन पड़ुची आम सब गाड़ी दौचु सरकार सहित अच्छु आ पब्लिक सहित अच्छु आम गाड़ी जदि 4 दिन बंद हो मुझे जोरे कहूँ हाहाकार पड़ो परिवा मिलनी माछ मांस मिलनी मेडिसिन मिलनी लोक उपवास रही किंतु आम प्रति संपूर्ण अवहेला होची आम आपण जरिया सरकार को निवेदन करुचु जे आम प्रति जहाँ दरकार आम पाई सेतक निश्चय पूरण करंतु नचेत सारा ओडिशा 30 जिला को लेकिन आम धर्मघट करूँ राजरास्ता को ओह्लैबू रही। धन्यवाद।